जैसे मौसम बदलता है, आपके इम्यून सिस्टम को आयुर्वेदिक तकनीकों से सशक्त करें ताकि खांसी और जुकाम से बचा जा सके। इस वीडियो में हम प्राकृतिक उपचारों और दैनिक अभ्यासों के माध्यम से श्वास रोगों को रोकने के लिए आयुर्वेदिक दृष्टिकोण का पता लगाते हैं। एक इम्यूनिटी बढ़ाने वाले एलिक्सीर्स। आयुर्वेदिक चायों की जादूगरी की खोज करें जो आपके शरीर की रक्षा को मजबूत करने के लिए बनाई गई हैं। अदरक के मिश्रण से लेकर शांति देने वाली चमोमाइल तक, ये एलिक्सीर्स आपके इंद्रियों को सार्थक बनाते हैं और मौसमी जोखिमों के खिलाफ एक ढाल प्रदान करते हैं। 2 दैनिक आयुर्वेदिक रिचुअल्स। आयुर्वेदिक स्वास्थ्य के मॉडर्न को बनाने वाले त्वरित और व्यावहारिक दैनिक आयुर्वेदिक अभ्यासों की खोज करें। जीभ स्क्रैपिंग से लेकर ऑयल पुलिंग तक, ये अभ्यास आपके शरीर की स्वाभाविक प्रतिरक्षा को बढ़ावा देते हैं और समृद्धि को प्रोत्साहित करते हैं, सुनिश्चित करते हैं कि आप पर्यावरणीय परिवर्तनों के सामने सजीव रहें। 3 प्राकृतिक उपाय। आयुर्वेद में निहित प्राकृतिक उपचारों का अन्वेषण करें, जैसे कि शहद की इम्यून बढ़ाने वाली गुण, हल्दी की शांतिप्रद प्रभाव और तुलसी जैसी जड़ी बूटियों द्वारा प्रदान किया जाने वाला श्वासनलीय समर्थन। इन तत्वों की चिकित्सात्मक शक्ति का उपयोग करें और सामान्य रोगों के खिलाफ अपने शरीर को मजबूत करें। आयुर्वेद के प्राचीन ज्ञान से खुद को सशक्त बनाएं और एक स्वस्थ, कॉफ मुक्त जीवन की दिशा में प्रस्तुति करने के लिए सकारात्मक कदम उठाएं। अधिक ज्ञानदान के लिए अभी सब्सक्राइब करें और आयुर्वेदिक युक्तियों के लिए एक साथ होलिस्टिक स्वास्थ्य की ओर प्रवृत्त हों।